अगर गलती से भी तुम्हारी मम्मी ने इन 4 चीजों को फ्रिज में रख दिया तो तुम बीमार हो सकते हो। पहला है लहसुन। जब आप लहसुन को फ्रिज में छील कर रखते हो तो ये बड़ी जल्दी फंगस पकड़ लेता है और ये फंगल आपको कैंसर तक दे सकता है। दूसरा आता है प्याज। आप प्याज को जब भी फ्रिज में रखते हो तो ये बहुत ज्यादा बैक्टीरिया एब्जॉर्ब करता है जिससे आप बीमार हो सकते हो। और तीसरा है अदरक, जो फ्रिज में नहीं रखना चाहिए। ये भी बहुत जल्दी फंगल पकड़ लेता है जिससे आपके बीमार होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और लास्ट है चावल। जो तुम्हारी मम्मी रात को बचे हुए चावल फ्रिज में इसलिए स्टोर कर देती है कि उनको सुबह खाएंगे, लेकिन चावल बहुत जल्दी फंगल पकड़ता है जो आपकी सेहत के लिए खतरनाक है। और ऐसे ही फ्री टिप्स के लिए सोयाबीन स्ट्रेंथ को फॉलो कर लेना।